हेलो भाई लोग, आगे न्यू ब्लॉग के साथ। एंड फिलहाल तुम्हारा भाई ये वीडियो स्टार्ट कर रहा है इन सिटी। सो अभी तुम्हारा भाई जा रहा है अपने घर पे। बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है। मैं सब्सक्राइबर भाई के पास से निकला था और ये है उसी दिन का रिकॉर्ड किया गया वीडियो। से आप लोग कुछ अलग डे का मत समझना। फिलहाल मैंने सोचा था भाई जाते हुए भी एक हाइपर राइड की वीडियो बना लेंगे और ये आ चुका है हाईवे। सो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तुम्हारा भाई आज पूरा मूड में भाई इन द नाइट। और यहाँ पे मिरर्स भी देख सकते हो, तुम्हारे भाई ने मिरर्स लगा दिया और अपने NS200 का अभी रॉ साउंड आपको सुनने को मिलेगा। सो बी रेडी फॉर रॉ साउंड। उसके साथ ही भाई एंड में हम लोग अपने शार्कों को पेट्रोल भी पिलाएंगे। भाई बहुत ज़्यादा प्यासी है, ये देख सकते हो। बहुत देर से ब्लिंक हो रहा है यार, मैं फिर भी खींचे जा रहा हूँ। एक सेकंड रुको, मेरे को एक थोड़ी सी सेटिंग चेंज करनी है। मैं सेटिंग चेंज कर लूँ सबसे पहले गाइज, क्योंकि उसे थोड़ा अलग सा ही एक्सपीरियंस मिलेगा तुम लोग को। सो सेटिंग चेंज कर लेता हूँ, एक सेकंड। A few moments later. अब मैंने थोड़ी सी सेटिंग में थोड़ी सी चेंजेस किए। सो एक काम करता हूँ, सबसे पहले भाई अपने कैमरे को भी पूछ के लेता हूँ, क्योंकि थोड़ा अगर डर्ट वर्ट होगा तो वो भी हट जाएगा भाई, अच्छा हो जाएगा वो काम। तो चलो भाई लोग, बी रेडी फॉर हाइपर राइड। बहुत ज़्यादा भगाने वाला हूँ मैं फ़िलहाल इन लो पेट्रोल फ्यूल। तो अपने बाइक का फ्यूल इंजेक्टर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ने वाला है। सो लेट्स राइड। फिलहाल गाड़ियों के बीच में से तुम्हारा भाई कट मारते हुए एकदम खतरनाक वाला राइड आज करने के मूड में हूँ फिलहाल, पता नहीं क्यों। बहुत दिनों बाद रात और अपनी शार को अपने हाथ में। सो कड़क कड़क सा माहौल हो रहा है। चल यार ब्रेजा वाले भैया, एग्जॉस्ट रहता तो और ज़्यादा मज़ा आता मेरे हिसाब से, बट मैंने एग्जॉस्ट निकाल दिया है। तो तुम लोग रॉ साउंड फील करो इस NS200 BS6 फेज़ 2 का। सो USD फोक्स वाली अपनी बहुत दिनों बाद में अपनी शार को राइड कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा भाई तुम लोगों को बता दूँ। और अगर आप लोगों ने लास्ट वीडियो नहीं देखी तो जाकर लास्ट वीडियो पे चेकआउट करो। उसमें भाई अपन लोग ने अपने सब्सक्राइबर भाई का बाइक की डिलीवरी ली थी और डिलीवरी में क्या क्या हुआ सारी चीज़ें आप लोग जाकर उसमें पता कर सकते हो। उसके साथ ही अपने सब्सक्राइबर भाई ने उसके गाड़ी का नाम भी मेरे गाड़ी के नाम पे ही रखा है। सो मेरे गाड़ी का नाम शार्को है और उसने भी अपने बाइक का नाम शार्को रखा है। सो मैंने उसको बोला शार्को 2.0 रख ले, सबसे अच्छा शार्को 2.0, मज़ा आ जाएगा भाई वो नाम रख के। यहाँ से चलता हूँ ऊपर, मेरा मन कर दिया भाई। मैं जा रहा था सीधा घर में, बोला ना आप घर नहीं जाना भाई, अब तो भगाना है अपनी शार्कों को। सो मैंने गियर शिफ्टिंग के बारे में एक वीडियो बनाई थी। उस वीडियो में बहुत सारे कमेंट ये चीज़ के बारे में आए कि भाई इंजन ब्रेकिंग का थोड़ा सा हमको गाइड कर दो। इंजन ब्रेकिंग का भी बहुत गंदा स्कैम हो। ओ भाई साहब, मेरी गाड़ी उड़ गई थी गाइस। मैं हवा में था। 113 14 भाई, RC के लिए कुछ भी नहीं है भाई ये स्पीड। ओ लो, मैं थोड़ा सा आगे आ गया गाइस। हमको यहाँ से ओके, चलो यहाँ से टर्न है, वैसे यहाँ से ले लेंगे टर्न। अपने को जाने का भाई घर पे जाने का। कहाँ से जाएंगे? यहाँ से जाएंगे। चलो, मेरे को बस वो ऊपर से आने का मन कर रहा था, बहुत ज़्यादा तगड़ा वहाँ पे व्यू आ रहा था। सो मैंने सोचा कि एक बार चला ही जाता है। यहाँ से कितना ही टाइम लगेगा घूम के आने में। सो मैं घूमने आ गया था। भाई मैं बहुत गंदा ठोकता हूँ उन लोगों को यार, तुमको सीरियसली बताऊँ तो।
लेट्स गो। यहाँ से लेंगे टर्न क्योंकि सामने से बहुत सारी गाड़ियाँ छूट चुकी है तो अपने को प्रॉब्लम होगी गाइज। यहाँ से चलते सीधा, थोड़ा सा अंधेरा गाइज, डोंट माइंड। अगर आप लोगों को दिखेगा तो अच्छी बात है, नहीं दिखेगा तो भाई तो बस कुछ नहीं भाई, थैंक यू सो मच फिर भी अगर देख रहे हो तो। यहाँ पे क्या स्पीड ब्रेकर है क्या? नहीं। क्विक शिफ्टर के बारे में एक चीज़ बताना भूल गया भाई, जब आपके बाइक में क्विक शिफ्टर रहता है ना तो आपका गाड़ी का चेन पॉकेट बहुत ज़्यादा जल्दी ख़राब होता है भाई। ये चीज़ आप लोग लिख के ले लो, अगर नहीं होता ना भाई तो एक नॉर्मल क्विक शिफ्टर बाइक को भी एक नॉर्मल गियर जैसा डाल के देखो, और फिर करना क्या भाई, उसका क्विक शिफ्टर एक बार ऐसा करो कि उसका जब चेन पॉकेट नया डालो तो उसको फुल ऑफ क्विक शिफ्टर पे ही यूज़ करो ऑलवेज। बाद में क्या करना भाई, जब तुम उसका चेन पॉकेट खा जाओगे समझो, मतलब वो पूरा यूज़ हो जाएगा उसका चेन पॉकेट, तो आप क्या करना विदाउट क्विक शिफ्टर यूज़ करके देखना, तो देखना वो लॉन्ग चलेगा, मतलब उससे ज़्यादा चलेगा भाई वो चेन पॉकेट कंपेरेटिवली वो क्विक शिफ्टर वाला। क्विक शिफ्टर बहुत ज़्यादा चेन खाता है यार, झटके भी बहुत ज़्यादा देता है क्विक शिफ्टर। प्रोफेशनल तरीका का ना हो तो ऐसे भी बहुत ज़्यादा ही खाता है, मैं क्या ही बोलूँ। यहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा मौसम नहीं, अंधेरी लाइट्स, और आज का दिन इतना अच्छा है ना भाई कि आज बारिश ही नहीं हुई है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया भाई कि मैं व्लॉग्स बना पाया, नहीं तो इतना ज़्यादा मुश्किल होता है ना भाई। आई रियली डजंट नो भाई, बहुत ज़्यादा कम लाइट अगर आ रही होगी, थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि डार्कनेस होगा। फ़िलहाल जितना हो सका मैंने ट्राई किया यार। अब मैं जाऊंगा सीधा फ्यूल भराने के लोकेशन पे। फ्यूल भराते हैं सबसे पहले बाइक को, फिर लेके जाएंगे घर पे। चलो भाई फटाफट फ्यूल डालते हैं अपने शार्को में। कहाँ से डाले यार, चलो डाल देते कहीं से। सहाशे करा, सहाशे हो। तो ये हो चुका है भाई 600 रुपीज़ का पेट्रोल। ये रहे 600 रुपये, ठीक है। चलो भाई कम से कम 75% अपने बाइक का टैंक फुल हो चुका है, सो टेंशन ख़त्म। मतलब पहले भी पेट्रोल था, ऐसा नहीं था, इसी वजह से 75% ही फुल हुआ। अब यहाँ से निकलते फटाफट। यहाँ से टर्न लेने का यार, मैं तो भूल गया। सो ये आ चुका है भाई अपने एरिया में 10-1-96 का, 10-1-96 के घर के आसपास। अपना एरिया बोले तो अपने बाप का नहीं है, तो बहुत ज़्यादा कॉर्नर से ले लिया था मैंने अभी। ये बहुत गंदा ढलान है और यहाँ पे मैं इतनी तेज़ी में ले रहा हूँ।
तुम्हारा भाई एकदम शरीफ बन गया भाई, शीशे लगा के घूमता है, अब एग्जॉस्ट चेंज कर दिया है भाई, हॉर्न एकदम नॉर्मल लगा दिया है, इंडिकेटर्स प्रॉपर वर्किंग है, गाड़ी का पेपर भी सब क्लियर है, बस इंश्योरेंस छोड़ के, लाइसेंस भी है भाई मेरे पास। मतलब कितना सीधा बन गया हूँ यार मैं, सीरियसली। मैं खुद ही हूँ ना, मेरे को कभी कभी शक होता है। MI द शेख 96 जो शुरू से चैनल पे था, हाँ स्किल्स तो वही है, बस थोड़ा सा मेरे को लगता है चेंजेस करने पड़े, मेरे हालात नहीं, मेरे को लगा थोड़े चेंजेस करने चाहिए, सो मैंने स्टार्ट किया, मैंने चेंजेस किए भाई बहुत सारे अपने इस मोटो व्लॉगिंग करियर में, एंड ये ज़रूरी थे मेरे हिसाब से। एक बाइक अपनी ऑलरेडी मॉडिफाइड है, तो मुझे नहीं लगता अपने एक बाइक को तो एक नॉर्मल रखना पड़ेगा, नहीं तो भाई समझो कहीं पे जाना हो गया, सिटी में जाना हो गया, कैसे जाएंगे। सो हियर वी गो। यहाँ पे आ चुके भाई घर के पास, यहाँ पे गाड़ी लगाता हूँ, बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया होगा, एक सेकंड रुकना गाइस, और ये लग जा, ढंग से लगा दूँ पहले इसको, उसके बाद मैं तुम लोग से बात करता हूँ। हियर वी गो। बहुत ज़्यादा अब रात होने वाले भाई, बहुत सारी एक्टिविटीज़ की भाई मैं पूरे दिन में। सो गाइस आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता देना। ये हाइपर राइड आफ्टर लॉन्ग टाइम भाई ऑन माइन NS200, आप मतलब हमारा NS200, मैं तो जो भी सब्सक्राइबर आता है उसको चलाने का मौका तो देता ही हूँ। सो याद रखना अगर आपको भी चलाना है तो बस इसके कंपेरिजन की गाड़ी लेके आना, क्योंकि देखो हम सीसी के हिसाब से कंपेयर नहीं करते। बस एक बात ध्यान रखना कि अगर आपको इस बाइक या फिर 200 सीसी का एक्सपीरियंस नहीं होगा चलाने का, सो मैं देने से पहले भाई डरूंगा, जाहिर सी बात है। सो एक्सपीरियंस वाला ही राइडर को मैं बाइक दे सकता हूँ। सो कैसी लगी आज की वीडियो मेरे को ज़रूर कमेंट करके बता देना। फिर मेरा लास्ट वीडियो को जो मैंने NS400Z की जो मैंने वीडियो बनाई अपने सब्सक्राइबर भाई ने जो बाय की है, थैंक यू सो मच अगर आप लोगों ने वीडियो एंड तक देखी है। सो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।